का स्वागत है मेरे चैनल में इंस्टा विद सौम्या। सो गाइज़ हमारे दिल्ली में गाइज़ अब रेन हो रही है। मैं आपको व्यू दिखाती हूँ रेन का। ये देखिए, मैं जूम करके दिखा देती हूँ। ये देखिए, ऊपर भी दिखा देती हूँ, देखिए नीचे दिखा देती हूँ मेन पार्ट। ये देखिए गाइज़, दिल्ली में बहुत ज़्यादा हो रही है रेन एंड गाइज़ इसमें बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत ज़्यादा। मैं आपको सामने दिखाती हूँ। लाली इधर आ। ये देखिए गाइज़, बहुत तेज़ हो रही है, बहुत तेज़। गाइज़ आप बात सुनिए, मैं आपको आवाज़ सुनाती हूँ। सो गाइज़ आपने देख लिया होगा। सो गाइज़ ये बहुत ज़्यादा रेन है, इसलिए गाइज़ इतना ही। इसलिए बाय गाइज़, मैंने छोटा सा व्लॉग बनाया था, उसके बाय बाय गाइज़।